अस्सलाम वालेकुम। ये 1 इंजन है जी, जिसको हम तैयार कर रहे हैं। ठीक है, ये सेट इंजन जो प्रोडक्ट वगैरह का होता है 1500 सीसी वाला। फर्स्ट वास्ले ये जी इसका टैमिंग है। ये हाँ, ये इसका टैमिंग है 1NZ। तो दोस्तों ये हल्की हल्की क्रैंक टाइट है, ये इसकी थोड़ी टाइट, ये सख्त कर रही है, ये सख्त कर रही है। इसको हम इधर इसको एक चोट लगा दें। ये अब ये रहा हो गई है, ये बिल्कुल पानी ये रिंग की साइड ऊपर आनी चाहिए। ये लिखा हुआ है ये। ये रिंग का कोई इशू नहीं होता है, इसका जो रुख होता है ये मुखालिफ होना चाहिए, कहीं भी रख दें मुखालिफ होना चाहिए। कोई लोग कहते हैं इधर रखें, कोई लोग कहते हैं इधर रखें, मगर हर रिंग का मुंह जो है ना वो अलग होना चाहिए, उसके मुखालिफ होना चाहिए, उसके अपोजिट होना चाहिए।
उसके साथ ये एक छोटी सी मक्खी होती है, एक इधर होती है। इसको एक साइड पे रखना है। अगर उल्टी लगाएंगे तो इसका बिगन चक मार जाएगा, यानी रॉड का बेरिंग सीज हो जाएगा, ये घूम जाएगा। एक ही तरफ होनी चाहिए ये चीज़, और इधर इसकी ये ऐसे बस। तफसील